बहुत पसंद था। वो कभी गाय की आवाज निकालता, कभी बिल्ली की और कभी-कभी इंसानों की भी। जंगल के सारे जानवर उसकी शरारतों से खूब हंसते थे। एक दिन मिट्टू उड़ते उड़ते गांव में चला गया। वहां उसने देखा कि एक किसान अपने बेटे से कह रहा था, रामू बेटा जल्दी आओ। मिट्टू ने ये बात सुन ली। जैसे ही किसान खेत में गया, मिट्टू पेड़ पर बैठकर जोर से बोला, रामू बेटा जल्दी आओ। रामू दौड़ता हुआ आया, लेकिन वहां कोई नहीं था। वो हैरान होकर इधर उधर देखने लगा। पेड़ पर बैठा मिट्टू हंस रहा था। हा हा हा। अब मिट्टू को ये शरारत बहुत मजेदार लगने लगी। अगले दिन वो फिर गांव गया। इस बार उसने बिल्ली की आवाज निकाली, म्याऊं म्याऊं। सच में पास की बिल्ली दौड़ती हुई आ गई। मिट्टू डर गया और जल्दी से उड़कर पेड़ की ऊंची डाल पर बैठ गया। बिल्ली नीचे बैठकर उसे घूरने लगी। मिट्टू को थोड़ा डर लगा, लेकिन फिर भी उसकी शरारतें कम नहीं हुईं। एक दिन तेज हवा चल रही थी और बादल भी घिर आए थे। मिट्टू एक पेड़ पर बैठा था। अचानक जोर की हवा चली और मिट्टू संतुलन खोकर नीचे झाड़ियों में गिर गया। उसके पंख में हल्की चोट लग गई। मिट्टू उड़ नहीं पा रहा था और बहुत परेशान हो गया। तभी गांव का छोटा लड़का रामू वहां से गुजरा। उसने मिट्टू को देखा और मोटे हाथियों की नई मजेदार कहानी। एक मोटा हाथी घूमने गया। जंगल के रास्ते में वो गया। पेड़ को देखा, फल थे भारी। खाने लगा वो आम और जामुन सारी। पेट भर गया, चल न पाया। दूसरे हाथी को इशारे से बुलाया, इधर आओ इधर आओ इधर आओ। दो मोटे हाथी घूमने चले। जंगल के बीच में आगे बढ़े। एक बड़ा गड्ढा रास्ते में आया। दोनों का पैर उसमें फंसाया। गड्ढे को देखा, देख के डरे। तीसरे हाथी को इशारे से बुलाया, इधर आओ इधर आओ इधर आओ। तीन मोटे हाथी घूमने चले। नदी के किनारे जा पहुंचे। पानी तेज था, फिसल गए। तीनों हाथी छींटे में भीग गए। पानी को देखा, देख के डरे। चौथे हाथी को इशारे से बुलाया, इधर आओ इधर आओ इधर आओ। चार मोटे हाथी घूमने चले। जंगल में मस्ती करते चले। अचानक आई जोर की आंधी। उड़ने लगी एक छोटे से गांव के पास एक बड़ा सा खेत था। उस खेत में बहुत सारी सब्जियां उगती थीं। उसी खेत में रहते थे तीन अच्छे दोस्त, आलू, टमाटर और प्याज। आलू थोड़ा गोल मटोल था और बहुत शांत रहता था। टमाटर लाल लाल और बहुत हंसमुख था और प्याज थोड़ा समझदार था, लेकिन छोटी छोटी बातों पर रो भी पड़ता था। तीनों दोस्त हर दिन साथ खेलते, बातें करते और खेत में घूमते रहते थे। एक दिन टमाटर ने कहा, दोस्तों, हम रोज यही खेत देखते हैं, क्यों ना आज खेत के बाहर की दुनिया देखने चले। आलू बोला, वाह, ये तो बहुत अच्छा विचार है, मुझे भी नई जगह देखना है। प्याज थोड़ा डरते हुए बोला, लेकिन बाहर बहुत खतरे भी हो सकते हैं। टमाटर हंसकर बोला, डरो मत, हम तीनों साथ हैं ना। और फिर तीनों दोस्त सफर पर निकल पड़े। रास्ते का रोमांच। चलते चलते उन्हें रास्ते में एक बिल्ली मिली। बिल्ली ने पूछा, तुम तीनों कहाँ जा रहे हो? टमाटर बोला, हम दुनिया देखने जा रहे हैं। बिल्ली बोली, सावधान रहना, आगे एक बड़ा रसोई घर है। तीनों दोस्त आगे बढ़े और थोड़ी देर बाद सच में उन्हें एक बड़ा रसोई घर दिखाई दिया। रसोई घर से बहुत स्वादिष्ट खुशबू आ रही थी। आलू बोला, वाह, यहाँ तो बहुत अच्छा खाना बन रहा है। लेकिन तभी रसोइया उन्हें देख लेता है और खुश होकर कहता है, आज तो मुझे आलू, टमाटर और प्याज मिल गए। अब मैं स्वादिष्ट सब्जी बनाऊंगा। ये सुनकर प्याज डर के मारे रोने लगा। आलू का शानदार आइडिया,